आजकल बहुत से लोग रात में अपने मुंह पे टेप लगाकर सोते हैं ताकि वो रात में सोते समय अपने मुंह से सांस ना लें। तो आज हम देखेंगे माउथ टेपिंग काम कैसे करती है, इसके क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है और वास्तव में खर्राटों को कम करने में कितना मदद करता है। माउथ टेपिंग रात में सोते समय अपने मुंह को बंद रखने में मदद करता है ताकि आप नाक से सांस ले सकें। यह एक व्यक्ति को सोते समय अपने मुंह के बजाय नाक से सांस लेने में मदद करता है। माउथ टेपिंग के फायदे: यह लोगों को अपनी नाक से सांस लेने के लिए प्रोत्साहित करने में मदद करता है। मुंह से सांस लेने से रोकता है। मुंह से सांस लेने के कारण होने वाली गले की खराश को रोकता है। सांसों की बदबू को कम करने में मदद कर सकता है। गहरी नींद प्रदान करने में भी मदद करता है। यह दिन की थकान, खर्राटों, मुंह के सूखेपन यह दिन की थकान, खर्राटों, मुंह के सूखेपन और रात में निर्जलीकरण को कम करने में मदद करता है। यह मुंह से सांस लेने के कारण होने वाली दांतों की समस्याओं को कम करने में भी मदद करता है। माउथ टेपिंग के नुकसान: जिन लोगों को नाक से सांस लेने में कठिनाई होती है, उनको माउथ टेपिंग से घुटन हो सकती है। माउथ टेपिंग मध्यम से गंभीर स्लीप एपनिया वाले लोगों में खर्राटा को कम नहीं कर पाता है। मुंह पर पट्टी बांधने से कभी-कभी नींद में खलल आ सकती है। माउथ टेपिंग से होठों में और उसके आसपास जलन और खुजली भी होती है। अपने मुंह को सुरक्षित रूप से टेप करने की प्रक्रिया: मुंह पर टेप लगाने का सही तरीका जानना बहुत ज़रूरी है। यह जानना भी ज़रूरी है कि किस टेप का इस्तेमाल करना चाहिए। मुंह पर टेप लगाने के लिए पोरस टेप का उपयोग करें, जो मानव त्वचा पर सुरक्षित है। कभी भी डक्ट टेप, मास्किंग टेप या कोई अन्य टेप का इस्तेमाल ना करें, जो मानव त्वचा पर लगाने के लिए सुरक्षित ना हो। क्या माउथ टेपिंग वास्तव में खर्राटों को कम करने में मदद करता है? खर्राटे कई कारणों से आ सकते हैं, जैसे एलर्जी, बंद नाक आदि। माउथ टेपिंग से खर्राटों को कम करने में मदद मिल सकती है। खर्राटों को कम करने के लिए अन्य विकल्प: प्राणायाम का अभ्यास करें, गर्दन और जबड़े का व्यायाम करें, करवट लेकर सोएं, अपनी चादर साफ रखें, ह्यूमिडिफायर का प्रयोग करें और सलाइन नेज़ल स्प्रे का भी प्रयोग करें। मिलते हैं अगले वीडियो में।